हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इब्राहिम और मैं आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम लोग गो ट्रांसक्रिप्ट के जो 18 अक्टूबर के अपडेटेड एमसीक्यूज़ हैं और ऑडियो है उसको सॉल्व करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यार प्लीज़ सब्सक्राइब टू द चैनल और वीडियो को एंड तक लाजमी देखा करें। इससे क्या होता है कि यार इससे मोटिवेशन मिलती है कि लोग मेरा कंटेंट देखते हैं। ठीक है, तो काफ़ी टाइम लगता है वीडियो बनाने में भी और रिसर्च करके क्वेश्चन के आंसर निकालने में भी और ऑडियो को सॉल्व करने में भी। तो बगैर टाइम वेस्ट किए लेट्स गो टू द क्वेश्चंस। हियर वी गो। सबसे पहले हमेशा की तरह गाइडलाइंस आपने फॉलो करनी है। गाइडलाइंस को यहाँ से ओपन करें और चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस की तरफ। लेकिन गाइडलाइन से ही मैं आप देखिएगा कि सारे आंसर्स मैं यहाँ से ही निकालूंगा। बस इसको यूज़ करने का तरीका आना चाहिए। आप लोगों से को मैं सजेस्ट ये करूँगा कि इसको अच्छे तरीके से आप रीड आउट करें। जितनी गाइडलाइंस लिखी हुई हैं उनको रीड आउट करें। तो जी पहला क्वेश्चन है यहाँ पे हमारा, इफ़ देयर इज़ अ वर्ड दैट यू कैन नॉट हेयर ड्यू टू हैवी बैकग्राउंड नॉइज व्हाट डू यू हैव टू डू। तो यहाँ से हम लोग सिर्फ हैवी बैकग्राउंड को कॉपी करेंगे। गाइडलाइंस में जाके इसको हम लोग देखेंगे। यहाँ पे खाली नॉइज लिख के देखें तो ये रहा दिया आंसर। When speech cannot be heard due to poor recording or heavy keyboard shortcut control plus k sound, तो उस सिनेरियो में हम लोग जो हैं फाइल जो मतलब जो भी सेंटेंस है या स्पीच है उसको इनऑडिबल मार्क करेंगे टाइम स्टैम्प के साथ। ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जब आप ऑडियो सॉल्व करेंगे तो उसमें टाइम स्टैम्पिंग नहीं आएगी। उसमें सिर्फ हम लोग इन ऑडिबल लिखेंगे, टाइम स्टैम्पिंग नहीं आएगी। जब हम टेस्ट पास कर लेंगे और रियल ट्रांसक्रिप्शन को ट्रांसक्राइब करेंगे तो उसमें हम लोग ये सारा लिखेंगे, ऑडिबल टाइम स्टैम्प के जो सारा फॉर्मेट है उसको लिखेंगे और यहाँ पे एग्जैक्ट टाइम स्टैम्प भी उसका मेंशन करेंगे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ए। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, ए कस्टमर dictates instruction on how to transcribe audio. Do you have to transcribe the instruction word for word? तो यहाँ पे सिर्फ आप इंस्ट्रक्शन को कॉपी करें, गाइडलाइंस में जाके पेस्ट करें और इसका आंसर देखें आप। ये रहा आंसर। Occasionally, customers dictate instructions to format the transcription while they are speaking. These instructions should be followed when possible, but never transcribed. Follow customer requests for spoken directions such as a new paragraph, comma, period और a bullet point। तो जी यहाँ पे आएंगे हम लोग देखेंगे हमारा आंसर कौन सा ठीक है। आंसर जो है ये बी ऑप्शन इज द करेक्ट वन। इंस्ट्रक्शन फॉर स्पोकन डायरेक्शंस, न्यू पैराग्राफ, कॉमा, पीरियड should only be followed unless a client specifies otherwise. Number 3 question है, what is the correct answer to 2 plus 5 into 4 minus 8 divided by 4 by 5? तो बड़ा ही सिंपल है ये भी। इसमें हम लोग गूगल की हेल्प लेंगे, कॉपी करके इसको सिर्फ गूगल में पेस्ट करें और ये रहा आपका आंसर। आंसर है जी यहाँ पे 12। ये कल वाले जो क्वेश्चंस हैं उन्हीं में से है। आई डैश ए गुड स्टूडेंट, कल नहीं बल्कि परसों वाले हैं। तो यहाँ पे एम आएगा, सिंपल क्वेश्चन है। हाउ शुड यू ट्रांसक्राइब नंबर्स, ये भी 2 दिन पहले का क्वेश्चन है। यहाँ पे आएगा 1, 9, 10, 100 हाउएवर एक्सेप्शंस कैन बी अप्लाइड टू इम्प्रूव रीडेबिलिटी। इसमें ये है कि 0 से 9 तक जितने भी हैं वर्ड्स उसको स्पेल आउट करेंगे और 10 से लेके ऑनवर्ड जितने भी हैं उनको हम नंबर फॉर्म में लिखेंगे। छठा क्वेश्चन है नंबर 6, when sentences which sentence is punctuated correctly। तो यहाँ पे ये आएगा जी, in the first place modern communication have made it possible for many people to work from home।
क्योंकि इसमें पंक्चुएशन है, तो इसलिए ये करेक्ट है। नंबर 7 है, इफ़ देयर इज़ मोर देन वन स्पीकर हाउ शुड दे ऑल बी नोटेड। तो ये भी बड़ा आसान है, यहाँ गाइडलाइंस पे जाएं, यहाँ पे जाके स्पीकर फॉर्मेट लिखें, स्पीकर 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 स्पीकर। अच्छा जी, एक से ज़्यादा स्पीकर जितने भी होंगे तो उसमें हम लोग अगर तो नाम पता है आपको तो ठीक है, नाम लिख के उसको आपने बोल्ड कर देना है, सेम है स्पीकर लेबल जो हैं उनको फॉलो करते हुए ही। और अगर नाम नहीं पता तो स्पीकर 1 स्पीकर 2 आएगा, और ये है उसका करेक्ट फॉर्म। ए ऑप्शन इज़ द करेक्ट वन। मुझे गाइडलाइन में इसका नहीं मिल रहा, आई डोंट नो, मुझे ढूंढना नहीं आ रहा या है नहीं है यहाँ पे, बट ये है कि दीज आर ए ऑप्शन इज द करेक्ट वन। इस तरह से उसको हम लोग मार्क करेंगे या लेबल करेंगे। नंबर 8 क्वेश्चन है, व्हाट इज ट्रांसक्रिप्शन। तो इसका आंसर मैंने आपको बताया भी था, ये पुराना क्वेश्चन है 2 दिन पहले का। ये है जी, वी प्रोवाइड ऑडियो ट्रांसक्रिप्शन सर्विसेज विच मीन्स दैट वी कन्वर्ट ऑडियो एंड वीडियो फाइल्स इनटू टेक्स्ट। तो ये रहा ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। ये कल वाले क्वेश्चंस में से है, सिंपल है, सिर्फ इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करें। ये सेंटेंस उन्होंने इसकी एग्जांपल दी हुई है, ठीक है। यहाँ पे आई के बाद कॉमा है और यूएम के बाद कॉमा है, ये करेक्ट है। तो यहाँ पे देखेंगे जी इस फॉर्मेट में हमारे पास कौन सा वर्ड है, कौन सी ऑप्शन है, ऑप्शन ए। लास्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ अ प्रॉपर फॉर्मेट ऑफ ए स्पीकर लेबल। तो स्पीकर लेबल ये रहा जी, कॉपी करें स्पीकर लेबल को, ये है जी स्पीकर लेबल हमारे पास। का मतलब है राइट ऑप्शन हमारे पास ए है यहाँ पे। मेक श्योर आपने करना है कि आपने हर क्वेश्चन में से अपने एक ऑप्शन, या अगर दो ठीक हैं तो दोनों ऑप्शंस आपने सेलेक्ट की हुई हैं, राइट, ताकि आप इसको ऑडियो सेक्शन तक पहुंचने के लिए पहले इसको पास कर सकें। गाइस अगेन गाइडलाइंस जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलें जी, यहाँ पे हमने सारी ऑप्शन सेलेक्ट की हैं और देखते हैं कि हमने ये वाला सेक्शन पास किया या नहीं। ये लें जी, हमने ये पास कर लिया है एमसीक्यूज वाला सेक्शन, और अब आ गया जी हमारे पास ऑडियो सेक्शन। ऑडियो जो है वो कल वाली ही है, जो कल थी, वेल स्टीव वाली, ठीक है। तो ऑडियो मैं प्ले कर देता हूँ, जहाँ जहाँ पे मिस्टेक्स हैं आपने, वैसे कोई नहीं है अब मिस्टेक, मैंने सारी क्लियर की नहीं है, कल की थी, कल मैंने जानबूझ के इसमें छोड़ी हुई थी मिस्टेक्स, और एक दो मेरी नज़र से, एक मिस्टेक निकल भी गई मेरी नज़र से, तो वो भी मैंने क्लियर की है। थैंक यू फॉर द पीपल जिन्होंने मुझे सजेस्ट किया कमेंट्स में कि यार ये यहाँ पे ये है। कुछ लोगों ने व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके मुझे एक मिस्टेक बताई थी, तो उसको मैंने क्लियर किया है। ऑडियो सुनते हैं और उसके बाद जो है मैं आपको ऑडियो का सलूशन भी देता हूँ। This audio is used for the transcriber test at GoTranscript. Okay, well, Steve, I'd like to ask you how your day was. I understand you had some problems with a machine. Could you tell me about it while I do the dishes? Just start talking. आपने नोटिस किया जहाँ पे प्लेट्स की आवाज़ थी वहाँ बैकग्राउंड नॉइज़ लिखा हुआ है मैंने, और प्लेट्स के शोर के बाद ऑडियो में 4 सेकंड का गैप था जिसमें ना स्टीव बोला है और ना फीमेल स्पीकर इंटरव्यूअर बोली है, तो उसको मैंने मार्क किया एज साइलेंस। तो गाइडलाइंस के रूल्स के मुताबिक अगर कॉन्वर्सेशन में कम से कम 4 सेकंड का गैप आता है तो आपने उसको साइलेंस मार्क करना, और ये गैप जो है वो 10 सेकंड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
So, well, between the balancing machine, we found out that the load sensors on the left side and right side of both work by swapping the cables. But the indication on the screen still shows no load values in grams on the left side. I inspected the circuit board to see if there was any loose connections on it. That will maybe just the current loop load cells. लूज कनेक्शन के बाद आपने नोटिस किया कि वो इंटरव्यूअर ने कहा था कि वाइल आई डू द डिशेस, तो वो बर्तन साफ कर रही थी और अगेन प्लेट्स की आवाज़ थी और पानी वाला नल भी चल रहा था, तो वहाँ से कुछ समझ नहीं आया, तो मैंने इसको इनऑडिबल यहाँ पे लिख दिया। ठीक है, इसको इस चीज़ को फॉलो करते हुए द टेस्ट जॉब नीड्स टू बी डन इन क्लीन वर्बटम विदाउट टाइम स्टैम्पिंग, तो मैंने यहाँ पे टाइम स्टैम्प कोई नहीं लगाया, सिर्फ इनऑडिबल लिख दिया ब्रैकेट्स में, और ब्रैकेट्स हमेशा आपने ये वाली यूज़ करनी है, लाइक दिस। There may be a different connection, but normally it'll show an error. The signal won't actually show you anything. This is trying to show us something, but it's not the correct value. And then coupled with that, the timing on the weight imbalances now is going to show them about 90 degrees off axis from where it should be. So if it's supposed to be 0 degrees, being like 12 o'clock. अच्छा जी, यहाँ पे ये देखिए, ये 0 डिग्रीज लाइक 12 ओ क्लॉक बोला उसने, तो गाइडलाइंस में जब आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे क्लीन वर्बटम ये रहा जी, टाइम स्टैम्पिंग की पीडीएफ फाइल में जब आप जाएंगे ऐसे, तो बल्कि इसके आपने जाना है रूल में। ठीक है, मेजरमेंट के रूल में जाएंगे आप, यहाँ पे लिखते हैं जी 3 डिग्रीज, तो ये देखें स्पेल आउट सिंगल डिजिट नंबर्स, यूज न्यूमरल्स फॉर ऑल अदर नंबर्स 0 to 9 तक आपने इसको स्पेल आउट करना है, 10 एंड सो ऑन। और नीचे ही उन्होंने ये भी लिख दिया एक्सेप्शंस कैन बी अप्लाइड फॉर रीडेबिलिटी। इसका क्या मतलब हुआ जी, एग्जाम्पल में देखें उन्होंने सिंगल डिजिट को नंबर फॉर्म में लिखा हुआ है 3 डिग्रीज, ठीक है, लेकिन मैंने यहाँ पे 0 डिग्री लिखा होगा, आप इसको देखेंगे 0 डिग्री ये रहा, मैंने 0 को स्पेल आउट किया है, लेकिन यहाँ पे सिंगल डिजिट जो है उन्होंने उसको डिजिट फॉर्म में लिखा है, नंबर फॉर्म में। तो ये बड़े लोगों का ये भी क्वेश्चन होगा, और कल भी एक जो सब्सक्राइबर थे उनका था, तो यहाँ पे उन्होंने देखे एक्सेप्शंस कैन बी अप्लाइड फॉर रीडेबिलिटी इनकम्प्लीट, ये लिस्ट इनकम्प्लीट है गो ट्रांसक्रिप्ट की तरफ से, तो सिंगल डिजिट 0 को अगर आप 0 नंबर फॉर्म में लिख के आगे डिग्रीज लिखेंगे तो वो मतलब देखने में भी सेंस नहीं बनती उसकी, लेकिन अगर आप 0 को स्पेल आउट करके साथ आगे डिग्रीज लिखेंगे तो इट डू मेक सेंस। यहाँ पे 3 जो है वो 3 डिग्रीज उन्होंने लिखा है, ये सेंस बन रही है इसकी, मतलब देखने में भी पता चल रहा है दो अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन 0 को अगर आप लिख के आगे डिग्रीज लिख देंगे नंबर फॉर्म में तो वो बिल्कुल सेंस नहीं बनती उसकी। At 0 degrees or 12 o'clock, we put the imbalance weight there, and it shows it at 90 degrees instead of at 0. And if I put the weight at 90 degrees, it shows it at 180 degrees, etc. So there's a definite problem with the calibration. लेकिन मैं वीडियो को मज़ीद लंबा नहीं करूँगा, यहाँ पे मैंने इस ऑडियो को ऑलरेडी ट्रांसक्राइब किया हुआ है आप लोगों के लिए। मेक श्योर आपने ये करना है कि स्पीकर लेवल जितने भी हैं आपने उनको इस तरह से बोल्ड करना और यही फॉर्मेट रखना है, और कभी भी अपनी ट्रांसक्रिप्शन को आपने ऐसे स्टार्ट नहीं करना। ये रॉन्ग मेथड है, बेशक आपकी ट्रांसक्रिप्शन ठीक हो लेकिन वो आपको फेल मार्क करेंगे अगर आप गलत मेथड से करेंगे। तो हमेशा स्पीकर लेवल के सामने कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करनी है, और सेम यही मेथड आप नीचे भी फॉलो करना है, और लास्ट पे आके आपने एक और काम करना है, वो चाहे आपका ऑडियो टेस्ट हो या फिर आपका
रियल ट्रांसक्रिप्शन हो, टेस्ट पास करने के बाद ये एग्जाम्पल के साथ आपको समझाता हूँ। ये उन्होंने सारी क्लीन वर्बेटिम की एग्जाम्पल दी हुई है कैसे ट्रांसक्राइब करना है आपको, ठीक है। आपने हर ऑडियो के एंड पे ये ज़रूर लिखना है, ब्रैकेट्स में एंड ऑफ ऑडियो, और ब्रैकेट्स के अंदर जो एंड ऑफ ऑडियो लिखा है वो आपने कैपिटल वर्ड्स में लिखना है, ठीक है। ये लेंगे, इसको आपने कर देना बोल्ड। तो गाइस ये थी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं इसका पीडीएफ का लिंक भी आपको दे दूंगा ताकि आप लोग डाउनलोड कर लें, ठीक है। और डाउनलोड करके जो भी आप कॉपी करेंगे पहले नोटपैड में कॉपी करें, उसके बाद डायरेक्टली वर्क अपने आप पेस्ट कीजिएगा। अदरवाइज एआई सिस्टम आप वो कॉपी पेस्ट वाली चीज़ को पकड़ के आपको फेल मार्क करेगा, ठीक है। तो मेक श्योर करना है आप नोटपैड आप ज़रूर यूज़ कर रहे हैं। आपके जो भी सजेशंस हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कोई भी आपको अगर मुश्किल आ रही है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं नंबर अपना व्हाट्सएप का डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगा, ठीक है गाइज। दैट्स इट फॉर टुडे। और वंस अगेन गाइज, सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले कि लोग मेरा कंटेंट देख रहे हैं और देखना चाहते हैं, ठीक है। और अगेन कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो यू कैन ऑलवेज कॉन्टैक्ट। थैंक यू और अपना ख्याल रखिएगा।